Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come on. ऑलराइट, तो अभी हम ऑलमोस्ट देहरादून पहुंच चुके हैं और थोड़ा मैंने ठंड का अंदाज़ा गलत लगा लिया। अच्छी खासी ठंड है यहाँ। वी हैव जस्ट टच द फुटहिल्स। देहरादून ओनली 19 किलोमीटर्स लेफ्ट, तो होपफुली आधा घंटा मैक्सिमम विल बी इन देहरादून। रोड बहुत ख़राब है अभी, बहुत ज़्यादा पैच वर्क है। अपना हिल्स में आके फीलिंग ये लग जाती है, तो गुड है। और ट्रैफिक भी बहुत है, मतलब आई मीन लॉरीज एंड ऑल दैट काफ़ी ज़्यादा दिख रही हैं। ये पैच वर्क की बात कर रहा हूँ। जरा सी आप स्पीड गेज करो, देन यू गेट दिस पैच वर्क। और ये आगे मेरा फ्रेंड जा रहा है। मैक्सिमम ट्रिप्स में मेरे साथ यही रहता है। चलिए, इसका जाना पक्का नहीं था, लेकिन एकदम से उसने बोला चल चलता हूँ मैं तुम्हारे साथ। तो ना, एक से पहले दो। बहुत सारे ग्रेवल्स भी हैं जिसकी वजह से डर है, क्योंकि टर्निंग में, कॉर्नरिंग में देयर इज हाई चांसेस दैट द बाइक कुड स्किड। सो हम रिस्क ले भी नहीं रहे। एक तो अंधेरा भी है थोड़ा, इसलिए भी रिस्क लेना ठीक नहीं है। जाले में तो ग्रेवल्स फिर भी नज़र आ जाते दूर से, अभी तो इट्स लाइक डार्क, तो पॉसिबल नहीं है देखना। एकदम क्लोज पहुँचने तभी पता लग रहा है कि ग्रेवल है कि सड़क ख़राब है कि क्या है। So basically we started from Delhi around 11:30 and we stopped first at Roorkee, had a cup of tea, then वहाँ से start किया and we are continuously riding। तो वहाँ से और ज़्यादा भी नहीं है, रुड़की से है अप्रॉक्सीमेटली 70 किलोमीटर्स देहरादून, तो इतना ज़्यादा है भी नहीं। एंड यू कैन सी कितने सारे ट्रक्स हैं। ओके, टाइम क्या हो रहा है अभी? भाई टाइम हो गया 4:15। 4:15 बजे हम देहरादून एंटर ऑलमोस्ट कर चुके हैं और हमें लगे कितना घंटा? 11:30 से 4 साढ़े 4 घंटे। बढ़िया रहा। Too much of patchwork, man. Too much. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light? जय माता दी। So this tunnel means that we have almost in Dehradun, or you can say we are in Dehradun. This is just the forest area. इस forest area के बाद देहरादून स्टार्ट हो जाता है। Alright, we have entered देहरादून सिटी। और ये फ्लाईओवर जो ISBT के ऊपर से जाता है, ISBT के ऊपर से इन द सेंस
इसके नीचे से राइट जाएंगे तो ISBT चले जाते हैं, लेकिन हमें ऊपर से आना था बिकॉज हमें ISBT नहीं जाना है। ऐसा ये गुच्चू पानी के लिए सीधा ये आओ। और अभी तो सोया हुआ है पूरा देहरादून सिटी, कोई उठा भी नहीं है, इतनी जल्दी हम आ गए हैं, वक्त से पहले पहुंच गए। एक्चुअली वो गुरु पूरब और गुरु नानक बर्थडे की वजह से मुझे लगा कि काफ़ी ट्रैफिक होगा, बट हमारे वाले रूट पे ट्रैफिक हमें मिला नहीं। और राइट, पर्यटक स्थल गुच्चू पानी रॉबर्ट्स के आगमन। चलो हाँ बात नहीं, बैठ जाएंगे थोड़ी देर रेस्ट कर लेंगे, 7 बजे खुल जाता है वो। हाँ मेरे पास 5 तो बज ही गए हैं। मसूरी भी यही रास्ता जा रहा है ना आगे, मसूरी भी वही रास्ता जा रहा है आगे है। हाँ वही कह रहा हूँ, यहीं से ऊपर मसूरी चले जाएंगे। ओके वो देखो वो मसूरी गुच्चू पानी रॉबर्ट्स के पर्यटक स्थल पूरा ना फैलाए। ओके ऑलराइट गाइस, अभी मैं ऑन द वे हूँ गुच्चू पानी के, और जितना ये दिख रहा है आपको लाइट्स, ये है मसूरी। ऑल्दो इतना क्लियर नहीं है, ये मसूरी है पूरा। रॉबर्ट्स केव की कहानी ये है, रॉबर्ट्स केव सॉरी नॉट रॉबर्ट्स केव। रॉबर्ट्स चोर लोग वगैरह अपने यहाँ पे सारा छुपाते थे, खजाना वजाना जो भी वो चुराते थे पुराने टाइम में। तो स्टोरी तो यही कहती है, बाकी एग्जैक्टली तो मुझे भी नहीं पता कहाँ यही जाता है। जो मुझे पता था उसमें था कि ये 7 o'clock खुलती है। अब हम पहुंच गए हैं कहाँ, गुच्चू पानी। चलो लेट्स गो। हाँ वैसे है यहाँ पे 25 रुपीज़ टिकट, लेकिन हम स्पेशल आवर्स में आए हैं तो टिकट नहीं है, फ्री है हमारे लिए। कृपया स्टाफ का बोल के शर्मिंदा ना करें। अभी मैं पहुँच गया गुच्चू पानी, और बहुत ही बढ़िया रहा ट्रिप हमारा। हम लोगों ने कितने घंटे में करा कवर? 4.5 घंटे में। 4.5 घंटे में हम देहरादून गुच्चू पानी पहुँच गए। आधा घंटा या 45 मिनट्स हमने यहाँ पे वेस्ट भी किया, बिकॉज हमें पता था कि 7 बजे खुलता है, बट ये खुला ही रहता है अगर आप पहले पहुँच जाओ तो। कैफे भी है अंदर, बाकी कैफ़े वगैरह तो हर जगह ही होंगे। केव का रास्ता कहाँ से है ये फाइंड आउट करना पड़ेगा हमको। भारी तो नहीं है बैग? ओके, ये जो वाटर स्ट्रीम देख रहे हैं आप, पता है इस वाटर स्ट्रीम में चेयर रख के बैठते हैं लोग। हाँ, यहाँ पे आराम से चेयर रख के बैठ जाओ।
Yo, I ain't here for the money, I ain't